Hello friends, welcome to this YouTube channel. Today I am going to talk about constants in C programming language. All the types of constants we will discuss with some examples and some rules. How to declare constants like this value is constants and this value is not a constants means valid and invalid constants you can say, right? And आपको proper note चाहिए तो description में link है, आप जगह check कर सकते हैं, okay? Then first, what is constant? A constant is a data value which cannot be changed throughout the execution of program. Means आपका program execution time में आपका जो भी constant रहेगा वो value change नहीं हो सकता है, okay? But in case of variable में आपका जो भी आपका program execution में variable change हो सकता है, okay? Variable का value change हो सकता है, but constant में क्या होता है? Constant में value constant रहता है, okay? Suppose एक example pi equals to 3.141, then the value of pi is always constant, which is 3.141. So pi is the symbolical constant. Okay, basically constants are two types. First one is numeric constant, then second one is character constant. Then numeric constant kya hota hai? The constant which are represented by some digits or numbers are known as numeric constants. Means numeric constant mein only digit and number hota hai. Okay, then also numeric constant ko divide kiya gaya hai two types mein. First one is integer constant, then floating point or real constant. Okay. Then what is integer constant? The constant which is represented by some integer numbers without any decimal point is known as integer constant. Means integer constant may aapka ho sakta hai -917. Okay, it is also a integer constant. Then 305, it is also a integer point. Sorry, integer constant. Okay. Then aapka integer constant mein koi decimal value nahi hona chahiye. Suppose 10.96, it is not a integer constant. Okay. एंड आपका इंटीजर कंस्टेंट में माइनस होता है, ओके, माइनस इंटीजर आप यूज कर सकते हो. देन फ्लोटिंग पॉइंट और रियल कंस्टेंट, द कंस्टेंट व्हिच इज रिप्रेजेंटेड बाय सम फ्लोटिंग पॉइंट और रियल नंबर और एक्सपोनेंशियल फॉर्म ऑफ ए नंबर इज नोन एज फ्लोटिंग पॉइंट कंस्टेंट. लाइक आपका सपोज 10.5, इट इज ए फ्लोटिंग पॉइंट कंस्टेंट. देन आपका 68.385, इट इज ऑल्सो ए फ्लोटिंग पॉइंट कंस्टेंट. देन आपका सपोज 3.5e8, इट इज ए एक्सपोनेंशियल फॉर्म ऑफ ए नंबर, ओके, इट इज सो इट इज ऑल्सो ए फ्लोटिंग पॉइंट और रियल कंस्टेंट. ओके, देन आपका हो सकता है 3.5e-8, क्योंकि माइनस पावर भी फ्लोटिंग पॉइंट कंस्टेंट है. ओके, देन नेक्स्ट कंस्टेंट इज कैरेक्टर कंस्टेंट. ओके, the constant which are represented by some characters are known as character constant. Means character constant mein only character hai. Then character constant ko divide kiya gaya hai two types mein. First one is single character constant and second one is string constant. Then what is single character constant? The single character constant enclosed within the single quotation mark. Okay, suppose a, okay, it is a single character, so isko hum single quotation se enclose karenge. So it is a single character constant. Okay, suppose capital A. Okay, then also it is also a single character constant. And आप ऐसा नहीं बोल सकते हैं small a and capital A is equal. It is not equal. Okay, क्योंकि इसका value जो है ASCII value, वो ASCII value different है. Okay, then suppose एक 5. Okay, then 5 also a character constant. Means single character constant. क्योंकि the 5 number is enclosed within the single quotation mark. ओके, इसलिए 5 इज ए सिंगल कैरेक्टर कांस्टेंट. ओके, अब हम पढ़ेंगे स्ट्रिंग कांस्टेंट. देन व्हाट इज स्ट्रिंग कांस्टेंट? वन कैरेक्टर और मोर देन वन कैरेक्टर क्लोज विद इन द डबल कोटेशन मार्क इज नोन एज स्ट्रिंग कांस्टेंट. मीन सपोज ए बी सी एनक्लोज्ड विद द डबल कोटेशन मार्क इट इज ए स्ट्रिंग कांस्टेंट. ओके, सपोज ओनली सिंगल कैरेक्टर रहेगा हमारा ए, देन ए एनक्लोज्ड विद इन द डबल कोटेशन मार्क इट इज ए स्ट्रिंग कांस्टेंट. ओके, and suppose a single character constant है, it does not equals to string constant. okay, ये बात आपको याद रखना चाहिए. okay, ये same नहीं है, क्योंकि ये जो left hand side में है वो एक single character constant है and जो right hand side में है वो एक string constant है. okay, then आप string constant में also number use कर सकते हो. okay, suppose 5a. okay, suppose only 5. okay, 5 also a string constant, क्योंकि 5 is enclosed within the double quotation mark. okay, then आप एक name को also string constant बोल सकते हो, suppose coding. okay, coding also a string constant. and one
मोर थिंग, सपोज इंटीजर कॉन्स्टेंट इज ए 5, ओके 5 नॉट इक्वल्स टू स्ट्रिंग कॉन्स्टेंट 5, ओके सॉरी सिंगल कैरेक्टर कॉन्स्टेंट वो सेम नहीं है, ओके एंड ऑल्सो इट डज नॉट इक्वल्स टू स्ट्रिंग कैरेक्टर, क्योंकि फर्स्ट 5 जो है वो हमारा इंटीजर कॉन्स्टेंट है, देन सेकेंड 5 जो है वो हमारा सिंगल कैरेक्टर कॉन्स्टेंट है, देन लास्ट वन इज अवर स्ट्रिंग कॉन्स्टेंट, सो ये 3 नंबर्स ओके आर डिफरेंट, ओके देन ये हमारा टाइप्स ऑफ स्ट्रिंग ओवर, देन अब हम पढ़ेंगे डिक्लेरेशन ऑफ ए कॉन्स्टेंट, मीन्स कॉन्स्टेंट को हम कैसे डिक्लेयर करेंगे हमारा प्रोग्रामिंग में, ओके मैं आपको बताया था प्रोग्राम एग्जीक्यूशन टाइम में कंस्टेंट का वैल्यू कभी चेंज नहीं होगा, ओके बट इनकेस ऑफ वेरिएबल, वेरिएबल में आपका वैल्यू चेंज हो सकता है। सपोज आपका वेरिएबल है ए इक्वल्स टू 25, देन आप बाद में चेंज कर सकते हो ए इक्वल्स टू 40, एंड देन आप चेंज कर सकते हो ए इक्वल्स टू 50, ओके एंड आपका जो न्यू अपडेटेड वैल्यू रहेगा वो 50 रहेगा, ओके एंड जो पिछला 25 एंड 40 है वो मेमोरी लोकेशन से डिलीट हो जाएगा, ओके कंस्टेंट आर डिक्लेयर्ड बाय यूजिंग कॉन्स्ट कीवर्ड, ओके कॉन्स्ट एक कीवर्ड है, ओके कॉन्स्ट कीवर्ड यूज करके हम कंस्टेंट को डिक्लेयर करते हैं और कंस्टेंट यूज करते हैं हमारा प्रोग्रामिंग में, ओके देन फर्स्ट का सिंटैक्स क्या रहेगा, कॉन्स्ट कीवर्ड देन हमारा जो डाटा टाइप रहेगा देन वेरिएबल नेम, ओके सपोज हमें कंस्टेंट डिक्लेयर करेंगे कॉन्स्ट देन इंट हमारा डाटा टाइप है देन वेरिएबल नेम है ए, एंड सपोज हम वैल्यू इनिशियलाइज करेंगे ए इक्वल्स टू 50, मीन्स आपका प्रोग्राम एग्जीक्यूशन टाइम में ए का वैल्यू ऑलवेज 50 रहेगा। सपोज आप कुछ चेंज करना चाहते हो, सपोज ए इक्वल्स टू 60, देन इट शोज एरो, ओके क्योंकि इट इज ए कॉन्स्टेंट, मीन्स ए इज ए कॉन्स्टेंट, सो वी कैन नॉट चेंज द वैल्यू ऑफ ए इन अवर प्रोग्राम एग्जीक्यूशन टाइम, ओके देन इट इज द ऑल अबाउट अवर कॉन्स्टेंट एंड टाइप्स ऑफ कॉन्स्टेंट एंड हाउ टू डिक्लेयर ए कॉन्स्टेंट इन अवर प्रोग्रामिंग सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, ओके आई थिंक आपको वीडियो पसंद आया होगा, पसंद आया तो प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए, एंड आपको प्रॉपर नोट चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप जाकर चेक कर सकते हैं, ओके डू क्लिक ऑन द सब्सक्राइब बटन टू नेवर मिस एनी अपडेट फ्रॉम हॉटेस्ट टेक्नोलॉजी यूट्यूब चैनल।